डिस्कवर 100 सीसी गाड़ी है। ये 4-5 दिन से अपने पास सर्विस के लिए आई थी। तो इस गाड़ी के अंदर ऑयल बिल्कुल नहीं था। जैसे ही गाड़ी के अंदर ऑयल डाला और इतना धुआं दिया, जो मैंने एक वीडियो बना के डाला, पोस्ट किया मैंने। जो कस्टमर अपने भाई साहब थे, उन्होंने ये गाड़ी का अपना वीडियो देखा, बोले यार फ़ोन आया गाड़ी में तो बहुत धुआं दे रही है, आप ऐसा करना काम कर देना। तो ये पिस्टन आप देख सकते हो, ये पिस्टन कितना पूरा डैमेज हो गया। ये बिना ऑयल के ये गाड़ी चली, पिस्टन इतनी आवाज़ कर रहा, पूरी गाड़ी का साउंड को बिगाड़ रहा है। तो मैंने इसके अंदर, इस ब्लॉक के अंदर ये 50 mm का पिस्टन डाल दिया है बोरिंग करके, और वाल भी डाल दिए। वो इसके साथ ओरिजिनल ऑयल फिल्टर भी चेंज होगा, टाइमिंग चेंज, टाइमिंग गाइड वो भी डालेंगे अपन ओरिजिनल गारंटी के साथ। ये 50 mm 2 या 2.5 साल तक गारंटी ले रहे हैं अपन, और ये गाड़ी गारंटी के साथ कंप्लीट हो रही है। अगर आपके पास भी इंजन संबंधित हो, सर्विस की कोई सी भी गाड़ी हो, यामा, बजाज, बुलेट, रॉयल एनफील्ड, कोई सी भी गाड़ी हो, अपने यहाँ ओरिजिनल गारंटी के साथ बढ़िया ओरिजिनल पार्ट्स के साथ काम होता है। और वीडियो को लाइक करना, पेज को फॉलो कर देना दोस्तों। धन्यवाद।